अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम लॉन्ग फॉर्म माइक चेक कर रहे हैं और ये लॉन्ग फॉर्म जो माइक है इसके साथ 5 मीटर लंबी केबल है और इसको आप देख सकते हैं माइक को। इसको आप अपने मोबाइल फ़ोन के साथ अटैच करें और डायरेक्टली अपने मोबाइल फ़ोन के साथ अटैच करके ज़बरदस्त साउंड क्वालिटी के साथ वीडियो बनाएं। जैसा कि इस वीडियो में आपको साउंड आ रही है, इसी तरह की साउंड क्वालिटी आपको हासिल होगी। मोबाइल के साथ अटैच करें और बेहतरीन वीडियोज़ बनाएँ। ऑर्डर करने के लिए स्क्रीन पर नंबर शो हो रहा है, ऑर्डर कीजिए, अपना माइक मंगवाइए।